इंस्टाग्राम में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है। दोस्तों, अगर आप इंस्टाग्राम पर कोई रील अपलोड करते हैं या फिर आप इंस्टाग्राम पर किसी और पर्सन की रील्स वीडियो यहाँ पे देखते हैं और उसमें आपको जो है आवाज़ नहीं आती है, आपने लाख प्रयत्न कर लिया लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे हमेशा हमेशा के लिए, साउंड वाली प्रॉब्लम को। तो देखिए, इसके लिए आपको जो ट्रिक बताने वाला हूँ, वीडियो को बिल्कुल जो है ध्यान से देखना है। और भाई, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि यहाँ पे आपकी हर प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन 101% आप लोगों को देखने को मिलता है। सो गाइज, शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि जो आपके मोबाइल का स्पीकर है वो ख़राब तो नहीं हो गया है। ये छोटी सी एक बेसिक चीज़ आपको स्टार्टिंग में मैं बता रहा हूँ, यहाँ से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपका स्पीकर ठीक है तो उसके बाद आपको यहाँ पे प्ले स्टोर में आना है और आपको करना क्या है, प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है इंस्टाग्राम, ठीक है। और इंस्टाग्राम लिखने के बाद आप जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको ये देखना है कि आपके मोबाइल में जो इंस्टाग्राम ऐप है वो अपडेट तो नहीं मांग रही है। दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दूँ, किसी भी एप्लीकेशन को सही से प्रॉपर तरीके से वर्क कराने के लिए उसे अपडेट होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपकी इंस्टाग्राम एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो उसमें साउंड प्रॉब्लम भी आ सकती है, कुछ और प्रॉब्लम भी आ सकती है, इसलिए आपको अप टू डेट रहना ज़रूरी है। तो सबसे पहले आप इसे अपडेट करेंगे अगर आपके मोबाइल में अपडेट आ रखा होगा। अगर आपकी इंस्टाग्राम अपडेट है ऑलरेडी, कोई नया अपडेट नहीं है आपके इंस्टाग्राम के अंदर, तो आपको अब क्या करना है, ये मैं आपको सेकंड और लास्ट ट्रिक बता रहा हूँ, जो बिल्कुल मास्टर ट्रिक है। ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं वो सोल्व हो जाएगी हमेशा के लिए। तो देखिए, आपको अपने मोबाइल की मेन सेटिंग्स को ओपन करना है, ठीक है। चाहे कोई सा मोबाइल्स आपके पास हो, सभी में मेन सेटिंग्स को ओपन करेंगे और उसके बाद ऊपर सर्च बार आपको देखने को मिलता है, ठीक है। सभी मोबाइल की सेटिंग्स में सर्च बार होता है, इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे रीसेट। जैसे गाइज यहाँ पे आप रीसेट लिखेंगे तो आपको यहाँ पे 3-4 ऑप्शन दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको घबराना नहीं है, मैं यहाँ पे आपके मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट नहीं कराऊंगा, ना ही कोई डाटा इरेज होगा, ना ही कोई डाटा डिलीट होगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखना है रीसेट सेटिंग्स ओनली, ठीक है। आपको इरेज ऑल डाटा फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक नहीं करना है। आपको यहाँ पे रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस देखने को मिल जाएगा, या फिर आपको रीसेट सेटिंग्स ओनली देखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, तो यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे समझना है, देखिए यहाँ पे रीसेट करने से क्या क्या यहाँ पे प्रॉपर ठीक हो जाएगा। देखिए, जो ऐप डिसेबल्ड हैं वो ठीक हो जाएंगी। डिसेबल्ड ऐप के अगर नोटिफिकेशन डिसेबल हो चुके हैं वो ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन फॉर एक्शंस, किसी भी एक्शन को लेने के लिए जो एप्लीकेशन होती है वो रेडी हो जाएंगे। अगर किसी कारण से कुछ गड़बड़ हो जाती है, ऑटोमेटिक या आपसे गलती से कहीं क्लिक हो जाता है, तो वो सब कुछ सेटिंग्स यहाँ पे ऑटोमेटिक मोबाइल फिक्स कर देता है। बैकग्राउंड डाटा रेस्ट्रिक्शंस फॉर ऐप्स, एनी परमिशन रेस्ट्रिक्शंस, अगर कोई परमिशन गलती से ऑफ है तो वो भी ऑन हो जाती है। तो यहाँ पे आप इसे रीसेट ऐप्स पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो आपकी मोबाइल की टोटल ऐप्स हैं वो रीसेट हो जाएंगी। कुछ भी डाटा आपको लॉस्ट नहीं होगा, बिल्कुल आपको नो टेंशन होकर यहाँ पे रीसेट कर देना है और जो आपकी प्रॉब्लम है गाइज यहाँ पे 101% सोल्व आउट कर दी जाएगी। आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आप समझ गए होंगे।